देखो साहब, जहाँ तक अपनी ज़ात की बात है, इंसान कुछ ना कुछ करके एडजस्ट कर ही लेता है और माहौल को खुशगवार बनाने की कोशिश करता है। मेरी समझ में आपकी लॉजिक बिल्कुल नहीं आ रही। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू तो यह है कि अगर आदमी गलती करे तो उसे पहली दफा में ही रोक दो, ताकि आइंदा वो उसको रिपीट ना करे। साहिर, हमारे बस में ना गलती को रोकना है और ना गलती करने वाले को। वैसे भी बर्दाश्त को मैंने अपनी आदत बना लिया है। मेरे को पुलिस थाने ले गई। क्या? क्यों अम्मी? उस पर डकैती का इल्जाम है। बेटा, मैं बहुत परेशान हूँ, तुम ही कुछ कर सकती हो। लेकिन अम्मी, मैं क्या कर सकती हूँ? बेटा, अगर तुम कुछ नहीं कर सकती हो तो मुझे सच बताओ, तुम इस घर में खुश तो हो ना जान? हाँ हाँ पापा, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, बहुत सेटिस्फाइड हूँ। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई भी नहीं। और वैसे भी आप तो जानते हैं, मैं बचपन से बाप के प्यार को तरसी हूँ। चलो, तुम्हारी जमानत आई है, और मेरी तुम्हारा भी कोई नहीं पूछने नहीं आया। यार फिर मैं चलता हूँ। यार यासिर, यार तुम भी, यार हर मुसीबत चला गया था और अब तुम भी जा रहे हो। यार मैं बाहर जाके तुम्हारे लिए बात करूंगा। यार अभी क्यों नहीं, यार अभी निकालो प्लीज, मुझे भी साथ ले चलो ना। उमेर, उमेर, ये तुमने क्या किया? तुमने मुझे रुसवा कर दिया बेटा, अपनी माँ को रुसवा कर दिया। अम्मी प्लीज, अब आप रोए तो नहीं? गरीब और बेबस माँ कर भी क्या सकती है रोने के अलावा? अम्मी, अब हम इतने भी बेबस नहीं है। बेटा, जिन घरों पर साया नहीं होता, उन घरों पर सूरज भी अपनी तपिश ज्यादा बरसाता है। भाभी, मैं आपका सिर्फ देवर ही नहीं, दोस्त भी हूँ आपका। साहिब, उमेर थाने में है और अम्मी का फोन आया था। वो कह रही थी मैं ये बात आशर को बता दूं और उनसे हेल्प मांगू, लेकिन तुम जानते हो ये बात अगर मैंने आशा को बताई तो वो कितना गुस्सा होंगे। वैसे दूसरे लड़के के साथ उमेर की भी जमानत हो गई है। जी, लेकिन किसने दी जमानत? कोई तकी साहब हैं। अभी मेरी समझ में नहीं आ रहा कि तकी साहब ने उमेर की जमानत क्यों करवाई। मुझे खुद कुछ समझ नहीं आ रहा, दिमाग बिल्कुल ब्लैंक हो गया मेरा। आखिर उनका हमारी फैमिली मैटर से क्या ताल्लुक है? अभी मैं हानिया से उनके बारे में पूछूंगा। नहीं, कोई जरूरत नहीं, हानिया और अम्मी से मैं खुद बात करूंगी।
السلام علیکم ممی. وعلیکم السلام. کہاں چلے گئے تھے تم لوگ؟ ممی وہ ہم دونوں واک کرنے گئے تھے. اچھا واک کرنے، پہلے تو یہ خیال کبھی نہیں آیا. ممی خیال کا کیا ہے، کبھی بھی آ سکتے. کیوں بھابھی؟ تبھی تمہارے چہرے پہ اتنی تھکن ہے. ممی بھابھی بھی مجھ سے گاڑی میں یہ کہہ رہی تھی کہ میں اتنا بولتا ہوں کہ وہ سن سن کے تھک گئی ہے اور میں بول بول کے تھک گیا ہوں. اب بھابھی سر میں شدید درد ہے، چائے تو پلا دیں. ہاں شور، میں چینج کر کے آتا ہوں. امی آپ دل کیوں چھوٹا کرتی ہیں؟ بیٹا عمر نے اچھا نہیں کیا. امی پلیز مجھے معاف کر دیں، میں آپ کو کوئی شکایت کا موقع نہیں دوں گا اب. مگر امی میں ان کی وجہ سے پکڑا گیا تھا، میرا کوئی قصور نہیں تھا اس میں. عمر تم نے میری زندگی بھر کی پونجی کو چند لمحوں میں مٹی میں ملا کے رکھ دیا. انسان کو جب اپنی غلطی کا احساس ہو جائے تو میں سمجھتا ہوں اس سے بڑھ کر کوئی اور بات نہیں ہو سکتی. تکی صاحب مگر اس نے غلطی کی کیوں؟ اس کی عمر سمجھنے کی ہے، سنبھلنے کی ہے. اور یہ دیکھیے اس عمر میں اکثر لوگوں سے ایسی غلطیاں ہو جاتی ہیں اور بعض غلطیاں سنگین قسم کی بھی ہوتی ہیں. ایسے میں بڑوں کا فرض یہ بنتا ہے کہ خندہ پیشانی سے نہ صرف آئندہ کے لیے انہیں روکیں بلکہ گزشتہ کی بھی تلافی کریں. امی میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں میں آپ کو کبھی شکایت کا موقع نہیں دوں گا. امی بیٹا تمہیں شاید احساس نہیں کہ یہ دن میں نے کس کرب اور اذیت میں گزارے ہیں. امی میں بھی ایک ایک پل جیا اور مرا ہوں. امی مجھے اپنے آپ ساتھ آپ لوگوں کی فکر تھی. عمیر اب تم جا کے آرام کرو. نہیں مجھے کہیں نہیں آنا، میں امی کے پاس ہی رہوں گا. تکی صاحب آپ نے بن باپ کے بچے کو ماں سے ملا کر اپنا زندگی بھر کے لیے احسان مند کر لیا ہے. آپ شرمندہ کر رہی ہیں مجھے، میں نے ایسا کیا کیا ہے؟ کچھ بھی تو نہیں. اچھا اب میں چلتا ہوں. نہیں سر کم از کم چائے تو پی کر جائیں آپ. نہیں آنیا اس تکلف کی کیا ضرورت ہے، ویسے بھی تم اس وقت بہت تھکی ہوئی ہو. اور آپ بھی آرام کیجیے، مجھے میں پھر آ جاؤں. شکریہ. اللہ حافظ. جاؤ بیٹا تم بھی اپنے کمرے میں جا کر آرام کرو. جاؤ کس کو لے کے جاؤ. یا پروردگار تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے تم نے میرے بچے کو مجھ سے ملا دیا. سر یہ فائل کمپلیٹ ہو گئی ہے. تھینک یو. ہنیا تم نے چھٹی کیوں نہیں کی آج؟ میرے خیال میں تو تم سوئی بھی نہیں رات کو، آج پھر دفتر آ گئی. سر گھر پہ رہ کے کیا کرتی؟ نہیں بھائی اپنا خیال رکھو، دیکھو یہ جو زندگی ہوتی ہے وہ صحت سے عبارت ہوتی ہے. شرمندگی اور دکھ انسان سے اس کی شخصیت کا وقار چھین لیا کرتی ہے سر. ہو سکتا ہے تمہاری بات کسی حد تک درست ہو مگر مکمل طور پر درست نہیں ہے. دیکھو شرمندہ وہ انسان ہوتا ہے جو اپنی کسی کردہ گناہ پر نادم ہو، اور جہاں تک میرا خیال ہے تم تو کسی گناہ کی مرتکب نہیں ہوئی. سر اس دنیا میں سب سے بڑا جرم غربت ہے.
جرم صرف انسان کرتا ہے، یہ غریبی امیری یہ سب تو پروردگار کی تقسیم ہے۔ سر وہ جو آسمانوں میں رہتے ہیں نا، وہ ہمیں مسلسل آزمائشوں میں دیکھ کر شاید ہماری بے بسی اور ضبط کا امتحان لیتا رہتا ہے۔ اور جانتی ہو آنیا، جو اس کے امتحانوں میں کامیابی سے امکنار ہو جائے، دنیا اس کے لیے مسخر کر دی جاتی ہے۔ سر اس امتحان میں اپنے آپ کو مارنا پڑتا ہے، اور خود کی قربانی دے کر کوئی کس طرح سے سرخرو ہو سکتا ہے؟ جو راحت و آرام بنا کسی سخت ترین کوشش کے میسر آ جائے، اس کی پھر قدر نہیں ہوتی۔ سر یوں بھی تو جیتیں جب انسان کی دسترس میں آ جاتی ہیں تو اپنی اہمیت کھو دیتی ہیں۔ اس کے باوجود انسانی خواہشات کبھی ختم نہیں ہوتے، سکون و قرار جستجو ہی میں ملتا ہے۔ سر جستجو بھٹکا بھی تو دیتی ہے۔ اگر سمت کا تعین کر کے چلا جائے تو انسان کبھی بھٹک نہیں سکتا۔ بعض لوگوں کی قسمت میں صرف پریشانیاں ہوتی ہیں۔ معاملات کے حل ہونے کے بعد بھی پریشان رہنا آدمی کو ڈپریشن کا مریض بنا دیتا ہے۔ اور جس شخص کے قدم قدم پہ پریشانیاں اور الجھنیں ہوں، وہ تو ویسے ہی ڈپریشن کا مریض ہو جاتا ہے۔ اب کیا پرابلم ہو گئی بھابھی؟ ممی پاپا کی نظریں مجھے بہت چبھتی ہیں۔ ان کی نظروں میں عجیب سے سوال ہوتے ہیں جن کا جواب میرے پاس نہیں ہے۔ میں بہت شرمندہ ہو جاتی ہوں، بہت۔ یہ آپ کا خیال ہے بھابھی، اور اسی لیے آپ ہر وقت الجھی سی رہتی ہیں۔ میرا اعتماد، میرا حوصلہ سب ختم ہو گیا صاحب۔ سمجھ نہیں آتا کہ میں ان لوگوں سے کیا بات کروں۔ آپ خامخواہ خود کو بلیم کر رہی ہیں بھابھی، اور جب انسان خود کو بلیم کرتا ہے تو وہ دوسرے سے کیا بات کرے گا؟ وقت کی ڈور جب الجھ جائے تو ایسا ہی ہوتا ہے، انسان اسے سلجھاتے سلجھاتے اس میں خود ہی الجھ جاتا ہے۔ جب کوئی سرا ہاتھ نہ ہے تو فرض کر کے ایک نئے اینگل سے ڈور کو سلجھایا جا سکتا ہے بھائی۔ اور اگر اس ڈور میں گرہ لگ جائیں تو اسے توڑنا پڑتا ہے، اور میں یہ ڈور توڑنا نہیں چاہتی۔ خیر، میں پہلے دیکھ تو لوں کہ بھابھی نے بنایا کیا ہے۔ واہ، چکن کڑھائی، مزہ ہی آ گیا، جلدی سے لگا دے۔ اور کوئی کام نہیں، ابھی روٹی پکنے میں دیر ہے، باہر جاتا ہوں۔ اچھا، کوشش کیجیے گا۔ آپ نے آج کا اخبار پڑھا؟ جی، کوئی خاص خبر چھپی ہے کیا؟ خود دیکھ لیجیے، آپ کے سمدھیانے کے بارے میں کیا خبر چھپی ہے۔ بس یہی کسر رہ گئی تھی جو پوری ہو گئی۔ موبائل چوری اور رہزنی کے الزام میں حفیظ گروپ آف انڈسٹریز کے مالک کا رشتے دار عمیر پولیس حراست میں۔ کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی، اتنی جلدی کسی نتیجے پہ نہیں پہنچنا چاہیے۔ ہاں، ابھی تو صرف ڈکیتی کے الزام میں پکڑا گیا ہے، جب کوئی قتل وتل کر لے گا تب ہم نتیجے پہ پہنچیں گے۔ مزنا کہاں ہے؟ کس منہ سے سامنے آئیں گی؟ بھائی نے تو یہ گل کھلایا ہے، اور ضرور اس نے پولیس سے بچنے کے لیے بھائی کو ہمارا خاندان کا نام استعمال کرنے کے لیے پٹی پڑھائی ہوگی۔ مجھے یقین نہیں آتا، میں نہیں سمجھتا کہ مزنا میرے اعتماد کو ٹھیس پہنچا سکتی ہے۔ ارے آپ کو اپنے اعتماد کی فکر ہے،
और मैं ये सोच के परेशान हूँ कि अब हम सोसाइटी में क्या मुंह दिखाएंगे अपना। मेरी समझ में बात आ नहीं रही। अस्सलाम वालेकुम मम्मी। वालेकुम अस्सलाम। उमेर घर पे नहीं है क्या? है, अपने कमरे में मुंह छुपाए पड़ा हुआ है सुबह से। आपने समझाया नहीं उसे? मैं उसे क्या समझाती, मैं खुद दुनिया से मुंह छुपाए बैठी हुई हूँ। अम्मी प्लीज, उमेर को इस वक्त हमारी जरूरत है, इस वक्त हमें उसको अकेला नहीं छोड़ना चाहिए। ये क्या किया तुम्हारे भाई? क्या किया मैंने? ज्यादा अनजान बनने की जरूरत नहीं है, जाकर अपने डकैत भाई से पूछो कि काले करतूत छुपाने के लिए हमारे खानदान का नाम क्यों खराब कर रहा है। जो कुछ भी हुआ आशीष इसमें मेरा सब तुम्हारा कसूर है, तुम्हारा। ना तुम यहाँ आने के ख्वाब देखती, हमें ये दिन देखना। उमेर कहाँ है अम्मी? अपने कमरे में पड़ा सो रहा है। क्यों, उसने कॉलेज नहीं जाना? किस मुंह से जाएगा वो कॉलेज, वहाँ पर भी सबको पता चल गया है उसकी करतूतों का। अम्मी उसकी पढ़ाई का क्या होगा? अब वो पढ़ाई क्या करेगा, मेरे ख्याल में एक छोटी मोटी नौकरी कर ले। अब ये उसका मुस्तकबिल नहीं है अम्मी। जिनको अपना मुस्तकबिल अजीज होता है ना, वो अपना कदम फूंक फूंक कर उठाता है कि कहीं मंजिल में रुकावट ना आ जाए। लेकिन उमेर, उमेर ने ये सोचा नहीं। ओहो अम्मी, आप तो उसे सदमे से निकालने की बजाय और उसकी हौसला शिकनी करी इन बातों से। देखो बेटा, अच्छा इंसान वही होता है जो एक बार ठोकर खाने के बाद संभल जाए। जिन्हें ठीक से चलना भी ना आए और वो भागने की कोशिश करे तो नुकसान पहुँचेगा, और यही उमेर ने किया है। क्या तुम हमें बताओगी कि हमने तुम्हें ऐसे कौन से दुख दिए हैं कि तुम्हारे घर वाले उनका बदला हमसे ले रहे हैं? तुम्हारी खामोशी एतराफ़ जुर्म के बराबर, लेकिन हमारा ज़र्फ देखो, हमने इस पे अभी तक कोई जवाबी कार्रवाई नहीं की। जिस तरह गेहूं के साथ घुन पिसता है, इसी तरह इस मामले में मैं भी पिस रही हूँ। तुम ये बात सोच के खुद को तसल्ली तो दे सकती हो, लेकिन हमारे पास खुद को दिलासा देने के लिए कोई जवाब भी नहीं है। इस सारे फसाद की जड़ मैं हूँ मम्मी, आप मुझे जो सज़ा देना चाहें मुझे कबूल है। सज़ा इसलिए दी जाती है कि लोगों की इसलाह हो, लेकिन लोगों की सोच और उनकी ज़हनियत को कभी नहीं बदला जा सकता। मम्मी, आप भाभी के साथ ज़्यादती कर रही हैं। तुम्हें अभी ज़माने की ऊंच नीच का क्या पता, तुम तो हर चमकती हुई चीज को सोना समझ लेते हो। मम्मी, मैं ये तो नहीं कहता कि मैंने दुनिया को देख लिया और समझ लिया, लेकिन कभी कभार हकीकत वैसी नहीं होती जैसी वो नजर आ रही होती। कहना क्या चाह रहे हो, हम बेवकूफ हैं? हमें झूठ और सच में तमीज करनी नहीं आती? मम्मी, मेरा मतलब ये नहीं था। प्लीज साहिब, तुम इस मामले में चुप रहो तो अच्छा है।
बेटा, तुम कब तक दुनिया से मुंह छुपाकर घर में बैठे रहोगे? हाँ, अभी मैं घर से बाहर निकलता हूँ तो हर आंख मुझे घूरती और सवाल करती हुई नजर आती है। तुम दुनिया के सवालों से खौफजदा? वैसे भी हम सबको तो नहीं खुश रख सकते ना। मुझ में लोगों साथ मिलाने की हिम्मत नहीं है अम्मी। देखो बेटा, किसी भी काम करने के लिए अपने आप में हिम्मत पैदा करनी पड़ती है। तुम कब तक दुनिया से किनारे कशी की जिंदगी बसर करोगे? अम्मी, हो सकता है जब इस वाक्य को कुछ वक्त गुजर जाए तो किसी को याद भी ना रहे कि क्या हुआ था। माजी कभी पीछा नहीं छोड़ता। हम लाख उससे पीछा छुड़ाने की कोशिश करें लेकिन कभी ना कभी तल्ख यादें सामने आ ही जाती हैं। अम्मी, क्या ऐसा पॉसिबल नहीं है कि हम ये शहर छोड़ के कहीं और चले जाएं? नहीं बेटा, ये नामुमकिन है। और अगर मैं यहाँ से कहीं जाना चाहूँ तो? देखो बेटा, मैं तुम्हें अकेला छोड़ने का रिस्क नहीं ले सकती। तुम सब चीज़ें भूल जाओ, नए सिरे से ज़िंदगी का आगाज करो। मुझे अंदाज़ा भी नहीं था कि छोटी सी नादानी मुझे ज़िंदगी के बदतरीन हालात से दो चार कर देगी। देखो बेटा, हालात कैसे भी हों, हमें कोशिश करनी चाहिए उनको फेस करें। इंसान खुद को तो किसी ना किसी तौर समझा सकता है हमें, लेकिन दूसरों को कैसे मुतमईन करें? देखो बेटा, एक क्लास में तमाम बच्चे पढ़ने वाले किसी एक टीचर की पढ़ाई से मुतमईन नहीं होते, लेकिन क्या वो क्लास छोड़ देते? बल्कि समझने की कोशिश करते। अम्मी, पढ़ाने में और अपनी ज़ात का दिफा करने में बहुत फ़र्क होता है। एक हिस्से में आप किसी को पढ़ा रहे होते हैं और दूसरे से मैं अपनी गर्दा बातों की सफाई। देखो मेरे बेटे, हमें लोगों का सामना करना पड़ता है, उनके बेतुके सवालों का जवाब देना पड़ता है। हम इन चीजों से फरार नहीं हासिल कर सकते। ठीक है, घंटे के बाद आपकी शेयर ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज के साथ मीटिंग है। राइट, तुम यूं करना कि 20 मिनट बाद मुझे रिमाइंड कर देना। ओके सर। अरे हाँ, तुम लोगों ने उमेर के बारे में क्या सोचा? फिलहाल तो कुछ नहीं सर, लेकिन कुछ दिनों के बाद उसकी जॉब के लिए कोशिश करूंगी। जॉब के लिए कोशिश? वो क्यों? सर, अम्मी का ख्याल है कि उसे अब नौकरी कर लेनी चाहिए। अरे नहीं भाई, उसकी तालीम में हर्ज होगा, ये उसकी तालीम का आखिरी मरहला है। ऐसे में उसे कॉलेज से अलग कर देना तो बड़ी ज्यादती की बात होगी। सर, मैंने तो समझाने की बहुत कोशिश की अम्मी को, लेकिन वो नहीं मानती। ऐसे ही, चलो ठीक है, मैं खुद तुम्हारी अम्मी से बात करूंगा। डोंट यू वरी, टेक केयर। आओ भाई, आओ हमारे साथ बैठो। तकी साहब, ये एहसास नदामत से अपने आप को आजाद नहीं कर पा रहा। नादिम होना बहुत अच्छी बात है, लेकिन छुपते रहना कोई मुनासिब बात तो नहीं। मुझ में लोगों का सामना करने की हिम्मत नहीं है। देखो उमर, तुम बहुत से ऐसे लड़कों को जानते होगे जो किसी न किसी गलत काम में मुलव्वस हैं। क्या तुमने कभी उनसे कोई बासपुरस की, कोई सवाल किया? नहीं। नहीं ना, इसी तरह लोग भी तुमसे कुछ नहीं कहेंगे। हाँ, शुरू शुरू में कुछ दिन तक तुमसे मोहतात रहेंगे, लेकिन रफ्ता रफ्ता वो ये सब बातें भूल जाएंगे कि तुमने क्या किया था, क्या हुआ था। हमने तो उसे समझाने की बहुत कोशिश की है, लेकिन इसकी समझ में कुछ नहीं आता। अब आप समझाएं, शायद आपकी बात मान ले। देखो उमर, तुमने ये जो खोल चढ़ा रखा है ना अपने ऊपर, इसे उतार फेंको। जिंदगी सवालों से डर कर भागने का नाम नहीं है, बल्कि जवानमर्दी के साथ उन सवालों के जवाब देने का नाम है। इसकी पढ़ाई में भी हर्ज हो रहा है, ये कॉलेज भी नहीं जा रहा। नहीं भाई, ये तो बहुत बुरी बात है। इस तरह तो तुम जिंदगी की दौड़ में बहुत पीछे रह जाओगे। मुसाफिरों के रास्तों में अगर रुकावटें आ जाएं तो रुक नहीं जाते, बल्कि उन्हें दूर करके अपना सफर जारी रखते हैं। बिल्कुल सही कहा तुमने। भाई, तुम यहाँ अपनी तालीम मुकम्मल करो और उसके बाद मैं तुम्हें फौरन भेजूंगा पढ़ने के लिए। ठीक है सर।
ठीक है सर, सर जैसा आप कहेंगे मैं वैसा ही करूँगा। सर मैं कल से ही कॉलेज आना स्टार्ट कर दूंगा। That's a good boy. Very good. बहुत बहुत शुक्रिया तकी साहब। खुशी वो नहीं होती कि हम कामयाब हो जाएं, खुशी ये होती है कि जैसा हमने चाहा वैसा हो गया। सर जिस जगह आप हैं वहाँ तो पॉसिबल है कि आप जैसा सोचें जैसा आप चाहें। बेटा तुम अभी तक जाग रही हो, क्या बात है? जी अम्मी मुझे आपसे जरूरी बात करनी है। हाँ हाँ बोलो, क्या बात है? अम्मी मैंने बहुत सोचा और सोच समझकर इस फैसले तक पहुंची हूँ कि मैं साहिर से शादी नहीं कर सकती। क्या तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? अम्मी जो घर मेरी माँ मेरे भाई को फायदा ना दे सके उससे तो अच्छा है कि मैं सारी जिंदगी इसी घर पे बैठी रहूं। देखो बेटा शादी फायदे और नुकसान के लिए नहीं की जाती, और तुम्हारी माँ बात पक्की हो चुकी है। तो खत्म करा दे वो बात, मैं नहीं जानती। मैं भी मौजना की तरह बेहसी से आप पर और इस घर पे पड़ने वाली परेशानियों को देखती रहूं। हानिया बेटा साहिब बहुत अच्छा लगता है, रोज रोज इतने अच्छे रिश्ते नहीं मिलते। मम्मी जिंदगी भी एक ही बार मिलती है, हम इसे अपनी मर्जी से गुजार दें या लोगों की खातिर। हानिया क्या हो गया तुम्हें? तुम्हें साहिब जैसा अच्छा जीवन साथी शायद ही कोई मिले। आप इसकी फिक्र ना करें, मैं अपने ख्वाब पूरे करना जानती हूँ।